यदि घर पे बच्चों को खांसी जुकाम लग गया हो तो हम घर की कौन सी मेडिसिन बना के उनको रिलीफ दे सकते हैं। सितोबलादी चूर्ण है, तो उसमें शहद डाल के गर्म पानी के साथ ला सकते हो, गर्म दूध के साथ दे सकते हो। इसके अलावा अदरक, छोटी इलायची, तुलसी के पत्ते पानी में उबाल के दे सकते हो। तो फिर भी ये रीठा वगैरह ज़्यादा हो, हल्दी को दूध में या पानी में उबाल के दो और थोड़ी सी स्टीम दो, इससे आपका खांसी जुकाम ठीक हो जाएगा।